तो गैस आज हम आए हैं एक ऐसा गुफा, एक ऐसा जगह जो आप विश्वास नहीं कीजिएगा। इस जगह कहते हैं आने वाला समय में एक था जो इस जगह लोग आने में डरते थे। ये वो जगह था, देख रहे हैं यहाँ पे। लेकिन आज हम लोग आ गए हैं, देख रहे हैं यहाँ पे इस नदी के पास। कहा जाता है आज भी भूतों का बसेरा होता है। यहाँ पे आने से लोग हमेशा कतराते हैं। इस जगह देख रहे हैं, यहाँ पे सुनसान इलाका है। यहाँ पे जर्रा कोई नहीं है। आपको यहाँ से अगर घर दिखेगा तो सीधे 3-4 किलोमीटर दूरिये में दिखेगा। यहाँ पे देख रहे हैं। और अभी हम लोग आए हैं इस जगह आपको दिखाने के लिए। और अभी हम लोग देख सकते हैं इस जगह है यहाँ पे। और यहाँ पे देख सकते हैं चारों तरफ पहाड़ है। ये वो जगह है जहाँ पे लोग आने में एक बार सोचते हैं। और ये सब पेड़ देख रहे हैं, ये सब पेड़, इस सब पेड़ पे आने में भी अभी भी लोग कतराते हैं आने में। देख रहे हैं यहाँ पे इस जगह, देख इस जगह ये भूतिया पहाड़, जो भूतिया पेड़ बोलते हैं ना, वाकई में ये भूतिया पेड़ था एक समय में। देख रहे हैं यहाँ पे एक समय में लोग आने में अभी भी कतराते हैं। लेकिन देख सकते हैं ये वो भूतिया जगह है जो कहा जाता है, मतलब लोग आने में बहुत ज़्यादा डरते हैं। ये भूतिया पहाड़ जो इसको बोलते हैं वो यही है। जो कभी आप सुने होंगे भूतिया पहाड़, वो यही पहाड़ है। और देख सकते हैं, अभी देख सकते हैं शाम का मौसम हो चुका है, 5 बज चुका है। देख रहे हैं।